Welcome back to the channel once again. So in today's video, we are going to learn about the addition and subtraction of the binary numbers. Dear students, about binary numbers, you have already come to know in my previous video. So now, let's see how we will add the binary numbers. To add the binary numbers, there are few things you need to keep in mind is like 0 plus 0 will give you a 0, 1 plus 0 gives you a 1, 0 plus 1 gives you again a 1, 1 plus 1 gives you 0, and 1 plus 1 gives you a 1. How is it? Let's see. See, 1 plus 1, if you add, you will have a 0 here and 1 will be carried. 1 will be shifted to next left digit. Okay, how? Like 1 plus 1 you know is a 2. If you convert this 2 in binary, so you will have one time you get a 0 and here you will not have anything, that means this. We get a 10 here. So out of this 10, 0 is taken here and this 1 we will shift on the other digit as we do in the additions. Similarly, 1 plus 1 plus 1 is a 3. So if you are going converting 3 to binary, you will have 1 here and then again and 1. So it gives you 11. So in the same manner, 1 will be written under that wherever you are adding, and in a similar manner, the other one will be shifted to the next digit. Let's see how we are going to add. Here I am taking few of the examples so that you can understand it well. Here I have 1, 1, 1 and here I have to add 1, 0, 1. So as you can see, 1 plus 1, 1 plus 1 gives you a 0. So we will write a 0 here and 1 is carried. Okay. Again, 1 plus 1 gives you a 0 and 1 is carried, as I told you. This I am just marking with an asterisk sign so that you can understand that this has to be carried over. Then 1 plus 1 plus 1 gives you how much? Because there is no other digit where you will put a carry. So simply write 11. So here you get 1100 when you add these two binary numbers. Let's have some more examples. Another one I am taking 1001, and here I am taking 110110. If I have to add these, then 1 plus 0, as you can see, 1 plus 0 gives you 1, 0 plus 1 also gives you a 1, 0 plus 1 gives you a 1, 1 plus 0 gives you a 1, 0 plus 1 gives you a 1, and 1 plus 1 gives you a 10, because there is no other digit where you will put a carry over. So simply write a 10. So this is how you have to add. Let's have one more example and after that I am going to explain you the subtractions. So one more example here. Here it is 1101101 and the digits to be added are 100101. If I have to add this, then in that case, as you know, 1 plus 1 gives you a 10, means 0 here and 1 carry. Now all are zeros and here it is a 1. So you'll get a 1. 1 plus 0 gives you a 1. Then 1 plus 1 is a 10. So 0 carry over 1. Again 1 plus 1 is 10. So 0 carry over 1. Again 1 plus 1 is 0 and carry over 1. And again 1 plus 1 is 0, carry over 1. Now here there are 1, 2, 3, 3. So 1 plus 1 plus 1 gives you a 11. So this is how you have to add. This is your addition of binary numbers. Okay. So only this much is explained in your textbook. So we will focus only up to this level. Clear? So this is how you have to add your binary numbers. I hope you have understood it well and you will be able to solve them clearly. Moving on to the subtractions.
let's have a look to the subtractions now. There are also few other things that you need to keep in mind. I'll just write it on the board and then you can understand it. So now we are going to see the subtraction. So what about the subtractions? Now for the subtractions also there are few things need to be kept in mind. 0 minus 0 gives you a 0. 1 minus 0 gives you 1. 0 minus 1 gives you a 1. And 1 minus 1 gives you a 0. These things you have to keep in mind while subtracting the binary numbers. These things. When it is 0 minus 1, then you need to keep one thing in mind. You are borrowing 1 from left side. 1 has to be borrowed from left hand side. Then only the subtractions are possible as we do the normal subtractions. Okay. So, how we are going to perform them? Let's see. So, taking a simple question first of all, then moving on to the typical one. So, here I have 1, 1, 0. From this, I have to subtract 1, 0, 1. So, now let's see. Here, the most important thing that I'm going to tell you, you have to keep in mind. Else, subtraction will be quite difficult for you as compared to the additions. So, ek cheez jo batane wali hu, usko bahut dhyan se apne dimag mein fit kar lena, so that you won't commit any mistake in subtractions. Aur kabhi fir galti hogi hi nahi. Like, जो पहला क्वेश्चन है हमारा उसी क्वेश्चन में यू कैन सी यू हैव टू सब्ट्रैक्ट 1 फ्रॉम 0. अब जब 0 से 1 सब्ट्रैक्ट करना है तो यू नो दैट यू हैव टू बोरो दिस 1 दैट साइड. तो जब मैं यहां 1 बोरो यहां से करूंगी उधर तो यहां 0 हो जाएगा, जैसे हम सिंपल मैथमेटिक्स करते हैं. ठीक है, यहां हो जाएगा 10. बट डियर स्टूडेंट्स कीप दिस थिंग इन माइंड, ये 10 जो है यहां जो 10 बन गया एक्चुअली ये 10 नहीं है. 10 का आप देखिए डेसिमल नंबर क्या होता है, क्योंकि 10 जो है दिस इज नॉट अ बाइनरी नंबर. ओ सॉरी, इस 10 में से अगर हम 1 माइनस करेंगे तो 9 आ जाएगा, है ना. और 9 क्या है, 9 इज नॉट अ बाइनरी नंबर. तो आपको क्या ध्यान रखना है कि जो 10 है ये 10, या तो आप सिंपल देख लीजिए अब यहां पर 10 हो गया तो 0 में से मैंने 1 माइनस किया तो 1 आ गया. लेकिन ये आता कैसे है, तो 10 जो है ये किसका बाइनरी कन्वर्ट है, 2 का. किसका बाइनरी कन्वर्ट है, 2 का. इट मींस यहां इंटरनली क्या वैल्यू हो गई, 2. तो जब 2 में से 1 माइनस करोगे तो क्या आ जाएगा, 1. इसीलिए यहां पर जब हम 0 में से 1 माइनस करते हैं तो 1 हमें मिल जाता है. ठीक है, अब यहां क्या रह गया, 0. तो 0 में से जब 0 माइनस करेंगे तो 0 ही आएगा, और 1 में से 1 माइनस करेंगे तो भी 0 ही आएगा. तो हियर वी गेट एन आंसर 001. तो ये ध्यान रखिए 10 का मतलब क्या है कि ये इंटरनली डेसिमल नंबर कौन सा है, 2. तो जब 2 में से 1 माइनस करते हैं तो 1 आ जाता है. अगर आप ये चीज ध्यान रखेंगे तो सबट्रैक्शंस में कोई गलतियां नहीं होंगी. ठीक है, नेक्स्ट वाला देख लेते हैं क्वेश्चन. नेक्स्ट है 1 1 0 1 0 1. यहां हमें सबट्रैक्ट करना है 0 1 0 1 1. दिस इज व्हाट वी हैव टू सबट्रैक्ट. अब इसको देख लेते हैं. ठीक है, तो सिंपल है, 1 में से 0 माइनस करेंगे दैट मींस 1. और देखिए फिर यहां पे वही कंडीशन आ गई, 0 में से 1 माइनस करना है, इट मींस यहां मैं क्या कर लूंगी, 0, और ये हो जाएगा 10. तो अब आप समझ गए एक्चुअली ये 10 नहीं है, ये कितना होता है, 2. तो 2 में से 1 माइनस किया तो क्या आएगा, 1. और 0 में से 0 माइनस करेंगे तो 0, और फिर देखो क्योंकि यहां 0 है, 0 में से 1 हमें माइनस करना है वो होगा नहीं, तो वी हैव टू कैरी. तो 1 की जगह यहां 0 हो गया या फिर हो गया 10. तो यहां से माइनस करेंगे तो फिर 1 आएगा, एंड अगेन हियर 0 एंड हियर 10, तो यहां फिर 1 आ जाएगा. तो इस तरीके से ये वैल्यू आ जाती है 0 1 1 0 1 1, इफ यू सबट्रैक्ट दीज टू नंबर्स. आई टेक वन मोर क्वेश्चन टू एक्सप्लेन यू. 1 or 2 क्वेश्चन और लेते हैं जिससे कि आपको ये अच्छे से सब्ट्रैक्शन समझ में आ जाए. तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन हम ले रहे हैं दैट इज, बस आपको वही चीज ध्यान रखनी है इंटरनली जो मैंने आपको बताई अभी. द क्वेश्चन इज 1 1 0 0 0 1 0, और हम सबट्रैक्ट करेंगे 1 0 0 1 1 1, और ये हमें सबट्रैक्ट करना है.
तो चलिए अभी से कर लेते हैं। पहला ही डिजिट जीरो है, यानी यहां से मुझे ये जीरो कर देना होगा और ये क्या हो जाएगा टू। तो टू में से मैंने वन माइनस किया तो ये वन हो गया, जीरो में से जीरो करेंगे तो जीरो, जीरो माइनस जीरो इज जीरो। अब देखिए यहाँ दो लगातार जीरो आ गए, यानी मुझे पहले यहां से वन यहां कैरी करना होगा एंड देन फ्रॉम हियर टू दिस प्लेस, तो यहां हो जाता है जीरो एंड बिकम्स टेन, राइट। और फिर जब मैं इस वन को वहां कैरी कर दूंगी तो ये क्या हो जाएगा फिर जीरो में कन्वर्ट हो जाएगा एंड इट विल बिकम टेन। तो अब यहाँ टेन मैंने लिखा है सिर्फ आपको समझाने के लिए, तो एक्जैक्टली क्या होगा टू, टू माइनस वन विल गिव यू वन। यहां पर जीरो है तो जीरो में से वन फिर से माइनस नहीं होगा, तो मुझे फिर यहां से कैरी करना पड़ेगा तो ये टेन हो जाएगा, यहां से फिर मैं इसको जीरो करूंगी तो फिर ये टू में कन्वर्ट होगा, तो टू माइनस वन कितना हो गया वन। और अब यहां क्या बचा है जीरो, तो जीरो माइनस वन कितना होता है वन, तो इसको फिर से वन कर दीजिए तो हेयर वी विल गेट वन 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 जीरो जीरो वन। एक बार चेक कर लेते हैं, यहां वाला एक बार चेक कर लेते हैं, इसको हमने टेन किया था तो ये हो गया टू, टू में से वन माइनस किया वन, तो यहां क्या बचेगा केवल जीरो बचेगा और जीरो में से वन माइनस नहीं होगा तो हमें क्या करना पड़ेगा, यू जस्ट ट्राई वंस, ठीक है। एक चीज और, क्वेश्चंस में आप एडिशन और सब्ट्रैक्शन में इसको क्रॉस चेक भी कर सकते हैं बाय कन्वर्टिंग दीज नंबर इनटू देयर इक्विवेलेंट डेसिमल नंबर्स, ओके। इफ यू कन्वर्ट देम इनटू डेसिमल नंबर्स, लाइक ये जो भी नंबर है इसको आप डेसिमल में कन्वर्ट करिए, इस नंबर को डेसिमल में कन्वर्ट करिए, सब्ट्रैक्ट करिए एंड देन मेक आउट वेदर इट इज करेक्ट और नॉट, सो इन दैट वे यू कैन डू। लेट्स चेक वन मोर क्वेश्चन एंड देन द सब्ट्रैक्शंस विल बी क्लियर टू यू। तो एक सब्ट्रैक्शन का क्वेश्चन और ले लेते हैं, दैट इज वन वन जीरो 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 वन एंड टू बी सब्ट्रैक्टेड इज वन जीरो जीरो वन वन। इसको सब्ट्रैक्ट करते हैं तो ये क्वाइट सिंपलर है, वन में से वन माइनस करेंगे तो जीरो, हेयर ऑल्सो जीरो, हेयर ऑल्सो जीरो, यहां हो जाता है जीरो एंड दिस, सो टू माइनस वन गिव्स यू वन, अगेन दिस इज जीरो तो ये जीरो करते हैं एंड यू गेट अप दिस। सो दिस इज हाउ यू हैव टू सॉल्व द सब्ट्रैक्शंस। स्टिल इफ यू फील एनी डाउट इन एनी ऑफ द क्वेश्चंस फील फ्री टू आस्क इन द कॉमेंट बॉक्स। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो विद मल्टीप्लीकेशंस एंड डिविजन्स ऑफ बाइनरी नंबर्स। टिल देन स्टे ट्यून्ड विद द चैनल एम्पावर ट्यूटोरियल।